देखिए दोस्तों, यहाँ पर ये लड़का बेड पर लेटा हुआ होता है और ये नर्स इस लड़के के लिए दवाई तैयार कर रही होती है। तभी ये लड़का इस नर्स के साथ एक प्रैंक करता है। ये लड़का एक कंकाल को लेता है और उस कंकाल को बेड पर रख देता है और उस कंकाल को अपने कपड़े उतार कर पहना देता है, ताकि उस नर्स को ऐसा लगे कि जो यहाँ पर लड़का लेटा था वही कंकाल बन चुका है। और ये नर्स इस लड़के के लिए दवाई तैयार करने में इतनी ज्यादा बिजी होती है कि उसको ये पता नहीं चलता कि ये लड़का उसके पीछे क्या कर रहा है। ये लड़का कंकाल को अपना बनियान पहनाकर वहीं पर छुप जाता है। और दोस्तों, अब जो इस नर्स के साथ होने वाला है उसको जानने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सारा पकड़ा। चलो समझ तो गए होगे। अगर समझ गए हो तो मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। दोस्तों, जैसे ही ये नर्स दवाई तैयार करने के बाद जब पीछे मुड़कर देखती है तो ये नर्स बुरी तरह से डर जाती है।